हाय फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं निशिकांत, आप देख रहे हैं गाड़ी की दुनिया। तो आज का टॉपिक है गाड़ी में आने वाली हमिंग नॉइज़। तो मेनली हमिंग नॉइज़ आने के दो चार रीज़न हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और जो मेनली रीज़न है, जो हमिंग नॉइज़ ज़्यादा से ज़्यादा किस पार्ट से आती है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। आप सर्विस सेंटर मतलब ऑथोराइज सर्विस सेंटर जा रहे हो तो और लोकल मैकेनिक के पास जा रहे हो तो आपको वो हमेशा बोलेंगे आपके टायर में तकलीफ है, आपके सस्पेंशन में प्रॉब्लम है, आपकी अलाइनमेंट बैलेंसिंग आउट है। तो मेनली ये लोग ये रीज़न बताते हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। मेनली हमिंग नॉइज़ जो आती है वो टायर में जो व्हील हब रहता है, व्हील हब के अंदर एक बेरिंग रहती है, उससे आवाज़ आता है। तो लेकिन आपको लोकल मैकेनिक जो है वो हमेशा जेन्युइन रीज़न नहीं बता। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ मैकेनिकों के बारे में बता रहा हूँ। तो आपको हमिंग नॉइज़ गाड़ी में आ जाए तो आप स्टार्टिंग में आप चेक करें कि आपकी गाड़ी की आपकी व्हील की बेरिंग सही है या नहीं सही है, वो आप चेक करें। और जो बेरिंग की कॉस्ट है वो इतनी नहीं है। एक सब ब्रांड की स्टार्टिंग मतलब मैं हुंडई, मारुति, महिंद्रा, किया ये ब्रांड के बारे में बता रहा हूँ। उनकी स्टार्टिंग रेंज है बेरिंग की एक टायर की 650 से 2000 रुपये तक होती है। उसकी जो मतलब खोलने का चार्जेस वगैरह, फिटिंग चार्जेस 500 से 600 रुपया होता है। तो बेरिंग, एक टायर की बेरिंग एक अंदाज से 2500 में बदली हो जाती है, कोई भी गाड़ी की 1000 रुपये में बदली हो जाती है। तो ये मेनली रीज़न है आपका हमिंग नॉइज़ का। तो ऐसे मेरे न्यू वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एंड बाय बाय।